ಜನ ತಸ್ಮೈ ಶ್ರೀ ಗುರವೇ ನಮಃ. ಗುರವೇ ಗೌರಚಂದ್ರಾಯ ರಾಧಿಕಾಯ ಯಸ್ತದಾಲಯೇ ಕೃಷ್ಣಾಯ ಕೃಷ್ಣಭಕ್ತಾಯ ತದ್ಭಕ್ತಾಯ ನಮೋ ನಮಃ. ವಾಂಛಾಕಲ್ಪದುರ್ಭಸ್ಯ ಕೃಪಾಸಿಂಧುಭಯೋ ಚ ಪತಿತಾನಾಂ ಪಾವನೇಭ್ಯೋ ವೈಷ್ಣವೇಭ್ಯೋ ನಮೋ ನಮಃ. ನಮ ಮಹಾವದನ್ಯಾಯ ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರೇಮ ಪ್ರದಾಯತೆ ಕೃಷ್ಣಾಯ ಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ನಾಮ್ನೇ ಗೌರತುಸೇ ನಮಃ. ಹೇ ಕೃಷ್ಣ ಕರುಣಾ ಸಿಂಧು ದೀನಬಂಧು ಜಗತ್ಪತಿ ಗೋಪೇಶ ಬಹುಜಾಕಾಂತ ಶ್ರೀರಾಧಾಕಾಂತ ನಮಸ್ತುತೆ. ತಪ್ತ ಕಾಂಚನ ಗೌರಾಂಗಿ ರಾಧೇ ಬೃಂದಾವನೇಶ್ವರಿ ವೃಷಭಾನುಸುತದೇವಿ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಹರಿ ಪ್ರಿಯ. ವೃಂದಾಯ ತುಳಸಿದೇವ್ಯೈ ಪ್ರಿಯಾಯ ಕೇಶವಶ್ಚ ಕೃಷ್ಣಭಕ್ತಿ ಪ್ರದದೇವಿ ಸತ್ಯವತೈ ನಮೋ ನಮಃ. ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ಪ್ರಭು ನಿತ್ಯಾನಂದ ಶ್ರೀ ಅದ್ವೈತ ಗದಾಧರ ಶ್ರೀವಾಸಾದಿ ಗೌರ್ಭಕ್ತವೃಂದ ಬಲ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರೇ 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 ರಾಮ ಹರೇ ರಾಮ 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 ಹರೇ ಹರೇ. ಸರ್ವಪ್ರಥಮ ಮರಿ ಗುರುಪಾದ ಪದ್ಮ ನಿತ್ಯಲೀಲಾ ಪ್ರವಿಷ್ಣು ವಿಷ್ಣುಪಾದ ಅಷ್ಟೋದರ ಸತಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀಮಾಧ ಭಕ್ತಿ ಶ್ರೀರು ಸಿದ್ಧಾಂತಿ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜಿಗೆ ಚರಣ ಕಮಲನ ಅನಂತಕುಟಿ ಸಾಷ್ಟಾಂಗದ ಅನುಭವ ಪ್ರಣಾಮ ಕೃತಃ. ತತ್ಪಶ್ಚಾತ್ ಮರಿ ಶಿಕ್ಷಾ ಗುರುಪಾದ ಪದ್ಮ ನಿತ್ಯಲೀಲಾ ಪ್ರವಿಷ್ಣು ವಿಷ್ಣುಪಾದ ಅಷ್ಟೋದರ ಸತಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀಮಾಧ ಭಕ್ತಿ ಗದಾಂತ ಶ್ರೀಲ ನಾರಾಯಣ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜಿಗೆ ಚರಣ ಸ್ವರಜನ ಶ್ರದ್ಧಾ ಪುಷ್ಪಾಂಜಲಿ ಅರ್ಪಣೆ ಕರ್ತಾ. ಉಪಸ್ಥಿತ ವೈಷ್ಣವ ವೈಷ್ಣವಿ ಸಭೀ ಕಮಿ ಜಥಾ ದಿವ್ಯ ಪ್ರಣಾಮ ಕರ್ತಾ. ಹರಿ ಕೃಷ್ಣ ಗತಕಲ್ಲಿ ಹಮ್ ಲೋಕ ಶ್ರವಣ ಕರ ರೇ ಥೆ ಗೋಪಿಯಾ ಕೃಷ್ಣ ವಿರಹ ಮೇ ರೋ ರೋ ಕರ್ಕೆ ಕೃಷ್ಣ ಕಥಾ ಕಿ ಮಹಿಮಾ ಕೋ ಬತಾ ರಹೇ ಥೆ. ಕೃಷ್ಣ ಕಥಾ ಕಿತ್ನಾ ಮಿಠಾ ಕಿತ್ನಾ ಮಧುರ ಹೈ. ಏಕ ತರಫ ಸೆ ಬತಾ ರಹೇ ಥೆ ಕೃಷ್ಣ ಕಥಾ ಕಿ ಕಿತ್ನೇ ಮಹತ್ವ ಹೈ. ದೂಸರೆ ತರಫ ಸೆ ಬತಾ ರಹೇ ಥೆ ಬೋಲೆ ಕೃಷ್ಣ ಕಥಾ ಜೊ ಸುನೆಗಾ ಉಸ್ಕೋ ಕಹತೆ ಹೈ ತೇಜಸ್ತುತಿ. ತೇಜಸ್ತುತಿ ಮತಲಬ್ ಹೋತಾ ಹೈ ಊಪರ್ ಸೆ ಲಗತಾ ಹೈ ಜೈಸೆ ಗಾಲಿ ದೇ ರಹೇ ಹೈ ಲೇಕಿನ್ ಅಂದರ ಮೇ ಬಡಾ ಪ್ಯಾರ ಭರಿ ಅಂದರ ಮೇ ಜೋ ಭಾವನಾ ಹೈ ಬಡೀ ಮಧುರ ಭಾವನಾ ಹೈ ಉಸ್ಕೋ ಕಹತೆ ಹೈ ತೇಜಸ್ತುತಿ ಹೈ. ಕೃಷ್ಣ ಕಥಾ ಕಿ ಮಹಿಮಾ ಔರ್ ಕೃಷ್ಣ ಕಥಾ ಕಿ ಜೋ ಅಮೃತ ನಹಿ ಕೈಸೆ ಕೃಷ್ಣ ಕಥಾ ಅಮೃತ ಹೈ ಜೊ ಸುನೆಗಾ ಕೈಸೆ ಕೃಷ್ಣ ವಿರಹ ಮೇ ಕೃಷ್ಣ ವಿರಹ ಮೇ ಕೈಸೆ ತಡಪ್ತ ರಹೇಗಾ ವಿರಹ ಊಪರ್ ಸೆ ಏಕ ತರಫ ಸೆ ದೇಖನೆ ಕೆ ಲಿಯೇ ದುಃಖ ಲಗತಾ ಹೈ ಲೇಕಿನ್ ಅಂದರ ಮೇ ಬಡಾ ಆನಂದ ಇಸ್ಲಿ ಉಸ್ಕಾ ನಾಮ ವಿರಹ ಬಿ ಮತಲಬ್ ಹೋತಾ ಹೈ ವಿಶೇಷ ಪೂರ್ವಕ ರಹ ಮತಲಬ್ ಹೋತಾ ಹೈ ಕೇಲಿ ಬಾ ರಹ ಮತಲಬ್ ಹೋತಾ ಹೈ ಬಿಲಾ ಹೈ ಊಪರ್ ಸೆ ಲಗತಾ ಹೈ ಜೈಸೆ ಬಿಛುಡ ಗಯೆ ಲೇಕಿನ್ ಅಂದರ ಸೆ ಲಗತಾ ಹೈ ಸಂಪೂರ್ಣ ರೂಪ ಮೇ ಉನ್ಕೋ ಚಿಂತಾ ಮೇ ಜೋ ಡೂಬ್ ಜಾನಾ ಇಸ್ಕೋ ಕಹತೆ ಹೈ ವಿರಹ ಹೈ ಇಸ್ಲಿ ಅಭಿ ಗೋಪಿಯಾ ಉಸ್ಕೋ ಬಾದ್ ಮೇ ಕಹ ರಹೀ ಹೈ ಬಲೆ ಪ್ರಹಸಿತಾ ಪ್ರಿಯ ಪ್ರೇಮ ವೀಕ್ಷಣ ವಿಹರಣಂತತೆ ಧ್ಯಾನ ಮಂಗಲಂ ರಹಸಿ ಸಂವಿದೋ ಜಾಹೃದಿ ಸ್ಪೃಶ ಕುಹಕನೋ ಮನ ಭಯಂತಿ. ಇತ್ನಾ ದೂರ ಸೆ ಐಸೆ ನೀ ಆವಾಜ್ ಸಹಿ ಆತಿ ಹೈ ಮಾ ಪಾಸ್ ಮೇ ಕರ್ ದೋ ಠೀಕ್ ಹೈ ಠೀಕ್ ಹೈ. ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ. ಇಸ್ಲಿ ಇಸ್ಮೇ ಕಹ ರಹೀ ಹೈ ಇಸಿ ಶ್ಲೋಕ ಮೇ ಶ್ರೀ ಲಜೀವ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಶ್ರೀ ವಿಶ್ವನಾಥ ಚಕ್ರ ಠಾಕುರ ಟೀಕಾ ಮೇ ಕಹತೆ ಹೈ ಕಹತೆ ಹೈ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಜಬ್ ತಕ ತುಮಹಾರಾ ದರ್ಶನ ಹಮೆ ನಹೀ ಮಿಲೇಗಾ ಹಮ್ ಕಭಿ ಸಂತುಷ್ಟ ಹೋಯಿ ನಹೀ ಸಕ್ತೆ ಹೈ. ಇಸ್ಲಿ ಕಹತೆ ಜಿಸ್ ಸಮಯ ತುಮಹಾರಿ ದರ್ಶನ ನಹೀ ಹೋತಾ ಹೈ ಉಸ್ ಸಮಯ ಕ್ಯಾ ಹೋತಾ ಹೈ ಕಹತೆ ಹೈ
पखे दुख है या था कि कहते जो जो पहले तुम्हारे साथ में हमने लीला कर चुके हैं वो लीलाओं को स्मरण करते करते उसी विरह में हम बड़े व्यथित है। इसलिए अगर हमारे प्राण को बचाना चाहते हो हे श्याम सुंदर कृपा करके हमें दर्शन प्रदान करो। कहते किस लिए इतना दुख हो रहा है, कारण क्या? बोले कारण है बोले प्रहसितम प्रिया प्रेम भीक्षणम। कहते प्रहसितम प्रिया, प्रहसित मतलब जैसे कृष्णा कभी गोपियों को देख करके जो हंसे, जैसे बड़े मीठी मीठी हंसे, लेकिन कहते हंसना नहीं बोले प्रहसितम। प्रहसितम मतलब जिसको देख कर बड़े प्रेम भरी हंसी, ऐसे तो एक हंसी हंसी बोल हंसी है, लेकिन और एक हंसी होता है जो प्रेम भरी हंसी। प्रेम भरी मतलब कृष्ण गोपियों को कितने प्यार करते हैं, कितने प्रेम करते हैं, लेकिन वो हंसी में एक अलग, साधारण रूप हंसना एक हंसना है, लेकिन आप जिसको बहुत प्रेम करते हो उसको देख रहे जब आप हंसते हो ना, जब वो हंसी कहे श्याम सुंदर, जब हम वो हंसी को याद करते हैं तुम हम कितने प्रेम करता था, कितने प्यार करता था, हमको बड़ा दुख हो रहा है कितने प्रहसितम प्रियम मतलब प्रेम भीक्षणम। एक होता है देखना किसको हमने देख लिया, और एक होता है भीक्षणम। भीक्षणम मतलब विशेष रूप में इखण, विशेष रूप उसको देखना, वो कौन सा देखना है बोले प्रेम भरी प्रेम से उनको देखना है। इसलिए कभी कभी कहते हैं श्याम सुंदर आज आपका जो तेरी सी चितवन है ना, हाँ तेरी सी चितवन नहीं वो तीर है, कहते हो तीर है, हैं जब तुम हमको देखते हो तेरी चितवन से इस पार से उस पार हो जाता है वो तीर, हृदय को वो एकदम छेद देता है, सीधा कर देता है। इसलिए जब हम उसको याद करते हैं प्रेम भीक्षणम कहते बिहरणम चते ध्यान मंगलम। हम तुम्हारे साथ में जब बड़े सुंदर रास लीला करते समय जब तुम्हारे साथ में हमने विहार किया है, हैं विहार किए हो उसका जो हम ध्यान करते हैं बोले रहस्य संविदो जाहृदीस परिसर। कहते रहस्य संविदो जैसे एक प्रेमिका प्रेमिका जब मिलते हैं ना उस समय देखना उनके अंदर जो प्रेम भरी बात होती है, जैसे कभी कभी श्याम सुंदर कभी कभी राधा रानी को गोपियों को कहते हे राधे हे गोपी तुम्हारे जो मुख है ना वो एक चंद्र है। कहते मैं कौन हूँ बोले तो चक्कर हूँ, चिड़िया होता है चक्कर चिड़िया होता है, वो चिड़िया का जीवन क्या होता है कहते चंद्रमा से जो किरण निकलती है वो किरण ही उसका प्राण होता है। इसलिए कभी कभी कृष्णा गोपियों के साथ में जो बात किया बोले हे गोपियाँ तुम्हारी जो मुख है चंद्र है मैं चक्कर हूँ, जैसे चक्कर पक्षी का जैसे चंद्रमा जैसे प्राण होता है, हैं इसलिए तुम मेरे से प्राण है, हैं इसलिए तुम्हारे सिवाय मैं और किसी को नहीं जानता हूँ, तुम्हारा तो जीवन सर्वस्व हमारी। इसलिए कभी कभी इतने मीठी मीठी कृष्ण उनको रहस्य संविदा मतलब एकांत में गोपनीय में इतना एक प्रेम प्रेमिका के जो बात होता है ना हाँ उस समय में कदे श्याम सुंदर जब उस चीज को हम स्मरण करते हैं, स्मरण करते करते हमारे हृदय में जो विरह है, हैं हमारे हृदय में जो विरह है हम उसको कैसे वर्णना करें। इसलिए रहस्य संविदा तो जा हृदय स्पर्श, इसलिए वो हृदय को ऐसे स्पर्श करता है ऐसे स्पर्श करता जो हम व्यक्त नहीं कर सकते। बोले कुह कनो मन खोप भयंती, कहते कुह का मतलब होता है जादू, हाँ कुह कहते हैं जादू विद्या, जो जादू विद्या होता है ना ऊपर से देखने के लिए एक एक है लेकिन वो अंदर से और कोई चीज है, हैं ऊपर से देखने के लिए एक है। इसलिए कहते हैं श्याम सुंदर आप तो हमारे ऊपर जादू चला दिया हो, हैं जादू को तरह क्या करते हैं एक व्यक्ति को मुक्त कर देते हैं, हैं कोई कहते ना तू हमें क्या जादू कर दिया है, हैं तुम हमारे ऊपर कोई मंत्र चला दिया। इसलिए कहते हैं श्याम सुंदर तुमने हमारे ऊपर भी ऐसे जादू तुमने चलाया है, प्रेम की जादू चलाया है जिसको द्वारा हम भी तुम्हारे जीवन। इसलिए अगर तुम हाँ अगर हमें हमारी प्राण रक्षा करना चाहते हो क्या करो हमें एक बार तुम दर्शन दो, दर्शन दे करके प्राण रक्षा करो। भले अटती चलती यद ब्रजान चारयन पशुन
नलिन सुंदरम नाथ ते पदम श्रील त्रिणाकुर सीदती कलिलतामना कांत गच्छति। यहाँ पर कह रहे हैं भले गोपियाँ कृष्ण लीला को स्मरण करते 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 बड़े दुखी हो रहे हैं। ये क्यों दुखी हो रहे हैं, कारण क्या? भले कारण कह रहे हैं भले चलसी जद ब्रजान चारयन पशून। कहते कृष्ण कैसे गैया को पीछे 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 कृष्ण कैसे चलते हैं। कृष्ण जब गैया को पीछे पीछे चलते हैं यहाँ पर कह रहे हैं नलिन सुंदरम नाथ ते पदम। कहते भगवान की चरण कैसे, बोले कोमल है, बहुत कोमल है। इसलिए बोले नमो पंकज नेताय नेत्राय नम पंकज मालिने। कहते भगवान की नम पंकज अंग्रह, भगवान की चरण को उदाहरण देते हैं चरण कमल, चरण कमल उनका जो चरण बड़ा कोमल अंग है, भगवान बड़ा कोमल चरण है। कहते हैं श्याम सुंदर आप जब ये गैया को पीछे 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 जब आप चलते हो हैं, जिस चरण को हम अपना बख्या स्थल में रखने के लिए भी हैं हमको कष्ट लगता है, हमें बख्या स्थल कितना कठोर और तुम्हारी चरण कितने कोमल है। हम अपना बख्या स्थल में रखने के लिए हमें कष्ट लगता है, लेकिन उसी चरण से अभी तुम क्या कर रहे हो, अभी उसी चरण से तुम गैया को पीछे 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 गैया को पीछे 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 क्यों चल रहे हो, हाँ तुम गोचार न कर रहे हो। इसको चिंता करते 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 ना हमारे हृदय को बड़ा कष्ट होता है, हृदय को बड़ा कष्ट हृदय को पहुँचता है। क्योंकि बोले सिर त्रिलांकुर सीधी तिथि न, इसलिए कहते जंगल में क्या क्या होता है, बोले जंगल में नुकीले नुकीले पत्थर होता है, जंगल में कांटा होता है, जंगल में धान का जो शीश होता है ना उसमें भी जो बाल होता है वो भी नुकीले नुकीले होता है। हाँ इसलिए जब तुम जंगल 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 में चलते हो उस समय तुम्हारा चरण को कितना कष्ट नहीं होता होगा। इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं कि क्या कृष्ण को क्या दिखता नहीं है, कृष्ण को क्या दिखता नहीं, कृष्ण क्यों कंकड़ के ऊपर में और पत्थर के ऊपर में और कांटा में क्यों प्यार रखेंगे, उसको तो देख करके चलेंगे ना, देख करके चलेंगे। कहते नहीं बोले चार अन्न पशु वो गैया चराते हैं, गैया तो अज्ञानी है ना, गैया को तो बोध नहीं होता कहाँ बढ़िया जगह कहाँ चलनी चाहिए कहाँ नहीं चलनी चाहिए, ये गैया को थोड़ी बोध होता है, वो तो गैया पशु है। हाँ हम कहते ना पशु हो बुद्धिहीन है, वो तो जहाँ तहाँ चलते हैं, उनको क्या पता कृष्ण चरण को कष्ट होगा। इसलिए कृष्ण हाँ जो उनको पीछे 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 चलते हैं कृष्ण को कितना कष्ट नहीं होगा। इसलिए कली लता मन, हमारा जो मन है ना, हाँ हमारा जो मन है कहते हर समय कली लता हमारे समय झगड़ा करता है, मन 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 में नहीं कृष्ण क्यों वहाँ पर प्यार रखेंगे, कृष्ण अच्छी जगह पर क्यों नहीं रखेंगे, कृष्ण क्यों कांटा के ऊपर रखेंगे। हमारे जो मन ना हर समय कलह करता है, लड़ाई करता रहता है, इसलिए ये सब चिंता करते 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 बड़ा कष्ट होता है। किसी ने कहा भैया तुम जिसको प्रेम करोगे ना, अब देखना तुम जिसको ज़्यादा प्रेम करोगे उनका दुख में दुखी होगे, उनका कोई कष्ट हो फिर वो कष्ट में तुम ही कष्ट होगे। इसलिए वो किसने कहा तुम छोड़ दो ना सब चिंता, कृष्ण को इतना क्यों प्रेम करते हो, कृष्ण को छोड़ दो, जरूरत नहीं उसको प्रेम करने का, उसको प्रेम करते हो इसलिए तुम्हारे मन में इतना कष्ट होता है ना, उनको प्रेम करना छोड़ दो। जब ये बात को बताए बोले हम छोड़ा नहीं जाता, बोले क्यों, बोले नाथ ते पदम, कहते उनको नाथ कहते हैं। नाथ मतलब क्या होता है, नाथ मतलब होता है जो अत्यंत अत्यंत जिनको अपना प्रियतम मानते हो, जिसको आप ज़्यादा प्रेम करते हो उसको नाथ कहते हैं। बोले देखो वो हमारे प्राण प्यारे हैं, वो हमारे जीवन का वो सर्वस्व है, उनको उनका बगैर तो हम रह ही नहीं सकते, वो तो हमारे जीवन का सर्वस्व, हम तो उनको छोड़ नहीं सकते, दुनिया छूट जाएगा लेकिन हम कृष्ण को हम छोड़ नहीं सकते हैं। इसलिए कली लता मन कांत गच्छति, कहते कृष्ण हमारे क्या लगते हैं, बोले कृष्ण हमारे कांत। कांत मतलब क्या होता है, जैसे पति कहते हैं ना,
ये पति तो है लेकिन पति से भी ऊपर है, ये हमारे जीवन का सर्वस्व है, इसलिए हम तो उनको भूल नहीं सकते। दुनिया को हम भूल सकते लेकिन कृष्ण को हम भूल नहीं सकते हैं, इसलिए सब चिंता करते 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 हमारे मन में बड़ा कष्ट पहुँचता है। बोले दिन परीक्षाए नील कोंतल बन रुहाननम बिभ्रतावृतम धनरजस्वलम दर्शयन मुहुर् मनसिनो स्मरम वीरगच्छति। कहते कृष्णा जब गैया चराने के लिए जाते हैं, गैया चराते समय जाते हैं और वापस आते हैं शाम को, जब कृष्ण वापस आते हैं उसी समय में कृष्ण क्या करते हैं, बड़ी मीठी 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 बंसुरी बजाते हैं। क्या तो मीठी मीठी बंसुरी सुन करके जितने गोपियां घर की जो काम करती है ना उस सब के सारे काम को छोड़ करके फिर कृष्ण को दर्शन करने के लिए आते हैं। जब दर्शन करने के लिए आते हैं उसी समय वर्णना करते दिना परीक्षा, मतलब जब दिन समाप्त होता है शाम होता है, कृष्णा जब गैया चराते हुए वापस आते हैं, बोले कृष्ण देखने में कैसे है। उदाहरण दिया कृष्ण का जो मुंह है ना कमल है, उदाहरण दिया मुख कमल है, हैं कमल है कृष्ण का। कहते उनकी जो उसके ऊपर जो घुंघराली केस है, जो घुंघराली केस समझती है कि नहीं, जो घुंघराली जो केस है, कहते वो केस कैसे है, जैसे मानो कमल पुष्पों के ऊपर भी जैसे भौरा बैठे हैं, जैसे मधुमक्खी जैसे बैठे हुए होते हैं, हैं ऐसे। और जब गैया चराते हुए जब चलते हैं उनका खूर से जो धूल उड़ता है वो धूल क्या है, जैसे पाउडर लगाते हैं ना, पाउडर लगाते हैं ना, हाँ वो पाउडर है, जैसे वो पाउडर काम करता है। लेकिन इसी जगह तुम्हें देखना किसको शरीर में धूल लगा दो थोड़ी अच्छी लगेगी, हाँ जब पाउडर लगाओ तब अच्छी लगेगी ना, धूल से थोड़ी अच्छी लगेगी। लेकिन कृष्ण बोले सुंदरम, कृष्ण कौन है, बोले भूषणम, भूषणांग में की सुंदर किम असुंदरम, भगवान में कोई चीज भी लगा दो ना हाँ वो सुंदर हो जाता है, तो सुंदर हो जाता है हाँ, क्योंकि सुंदर कृष्ण कौन है, बोले सुंदर का जो मूर्तिमान स्वरूप कृष्ण है। कहते इसलिए कृष्ण जब आप आते हो जो आपकी मुख कमल को जब दर्शन करते हैं उसमें जो घुंघराली जो केस है जो नील कुंतरई बन रुहाननम बिभ्रतावृतम, इसलिए उसी समय में तुम्हारी मुख कमल को हम दर्शन करते समय हाँ जब हम दर्शन करते हैं हम तो पागल बन जाते हैं। और कृष्ण क्या करते हैं आप देखना, जो जिसको प्रेम करता है ना, जैसे कृष्ण गोपियों को विशेष प्रेम तो गोपियों का प्रेम है, लेकिन कृष्ण क्या करते हैं, जैसे गैया को बुलाना नहीं तो किसी सखाओं को हैं, किसी सखाओं को जैसे बुलाना बस सखाओं को कुछ बोलना, लेकिन दिखाने के लिए तो कृष्ण सखाओं को बुला रहे हैं गैया को चरा रहे हैं, लेकिन उनका जो मुख्य रूप में है ना, जो मेन रूप में है उसका क्या है, गोपियों के प्रति आकर्षण, उनका जो सर्वश्रेष्ठ प्रेम गोपियों का प्रति, इसलिए गोपियाँ ये चीज़ को समझती हैं, जो जिसको प्रेम करते हैं ना उस चीज़ को समझते हैं क्यों इसलिए क्या कर रहे हैं, देखने लगता है दूसरों को बुला रहे हैं, लेकिन वो जो जिसको प्रेम करता है ना वो समझ जाएगा वो उसको बुला नहीं रहे हैं, वो हमें बुला रहे हैं, हाँ वो लगेगा जैसे उसको बुला रहे हैं उसको नहीं, और जो प्रेम करते वो पता चल जाएगा वो हमें बुला रहे हैं। इसलिए कहते ऊपर से तो कृष्णा ऐसे ऐसे मुँह को ऐसे ऐसे लटका करते करते देखते हैं तारीफ पर, लेकिन मुख्य रूप में क्या है, ये गोपियों को हाँ अपना सौंदर्य अपना गोपियों को दिखाना, अपना गोपियों का आकर्षण करना, यही इसलिए कहते हैं श्याम सुंदर जब हैं तुमको जो हम दर्शन करते हैं सुंदर मुख कमलों को दर्शन करते हुए हैं, इसलिए धन रजोस्थलम दर्शयन मुहूर्त, इसलिए हमको बारंबार तुम दिखा करके ऐसे मुंह को क्या करते हैं हमारे हमारा मन के अंदर में तुम्हारी प्रति जो प्रेम को जगाते हैं हैं प्रेम को जगाते हो। कहते यहाँ पर बताए वीर गच्छति गच्छसि, यहाँ पर कृष्ण को वीर बताया, बोले वीर क्यों बताया, तो यहाँ पर कह रहे हैं बोले कृष्ण तुम किस चीज के वीर हो, किस चीज के तुम वीर हो, बोले एक चीज का तुम बहुत बड़ा वीर हो,
जो ब्रज ब्रज का जो स्त्रियां है ना, जो गोपियां हैं, जो गोपियां हैं, इनका धर्म को नष्ट करने का वीर हो हैं। तुम हमारी धर्म को, मतलब हमारे जो धैर्य लज्जा सील को, जब हम तुमको दर्शन करते हैं, हम सबको जो भूल जाते हैं, तुमका तुम्हारी चरण में हम डूब जाती हैं। और कहते तुम जो आंख रूप जो तीर को मार करके क्या करते हो, हमको एकदम जर्जरित कर देते हो हैं, हमें तीर मार जर्जरित हम कर लेते हो। इसलिए कहते प्रणद कामदम पद्मजार्चितम धरणी मंडलम धैयमापदि। तो यहाँ पर कृष्ण चरण की महिमा को गा रही है पुलकिया, बोले प्रणत कामदम, मतलब तुम्हारी चरण में जो प्रणत होता है, तुम्हारी चरण में जो शरणागत होते हैं, क्या होता है उसका जीवन का जितने काम है कृष्ण, उसका जीवन का जितनी इच्छा है सब इच्छा पूरी हो जाता है। इसलिए हम कहते हैं ना भैया, भगवान की चरण कमल को स्मरण करो, स्मरण करने से जीवन का सब दुख दूर हो जाएगा। इसलिए श्री भक्तिविनोद ठाकुर कहते हैं, कहते अशोक भाई अमृत आधार तुमार चरण दोए, ताहाते खन विश्राम लभिया छाड़ी नो भेर भर। इसलिए यहाँ कह रहे हैं, कहते हैं प्रभु का भगवान के चरण में तीन चीज है, बोले अशोक जहाँ शोक नहीं, अभय जहाँ पर भय नहीं, अमृत जहाँ पर मृत्यु नहीं। हमारे चरण में ये तीन चीज अशोक अभय और अमृत है। बोले ताहते एक विश्राम लभिया छाड़ी नु भवेर भय। जब कोई व्यक्ति भगवान के चरण में कोई विश्राम लेता है, भव संसार का उसका सारे भय नष्ट हो जाता है, जीवन का सारे भय उसकी नष्ट हो जाती है। इसलिए बोले प्रणत कामदम, बोले उनका चरण में कौन कौन शरणागत हो गए। पहले हम सुन बोले कालिया ने शरणागत हो गए हैं, जब कालिया शरणागत हो गए, जब कृष्ण कालिया को बोले जाओ अभी तू रमण के द्वीप चले जाओ, बोले वहाँ पर गरुड़ रहता है, जाएगा तो मेरे को खा जाएगा, बोले खाएगा नहीं क्योंकि मैंने तुम्हारे सर पर नृत्य किया है, तुम्हारे सर के ऊपर मेरा चरण छाप हो गया है, इसलिए चरण का छाप है, अभी वो तुम्हारी गुरु भाई हो गया, अभी गरुड़ तुम्हारी गुरु भाई हो गया, अभी तुम खाएगा नहीं। इसलिए भगवान के चरण में शरणागत होने पर वह जीवन का सारे डर भय सब कुछ खत्म हो जाता है। जिन जिनों ने शरण लिया है, बोले चरण कमले अमिया उछले ताहते नुपुर धाम। भगवान का चरण में अमृत छलकता है, भगवान के चरण में अमृत छलकता है। इसलिए बोल लेते प्रणद कामदम, तुम्हारी चरण में जो शरणागत होगा उसका मन की जितने इच्छा है सारी इच्छा उनकी पूरी हो जाएगी है। प्रणद कामदम बोले पद्म जार्चितम, तुम्हारी चरण कमल कैसे, बोले ब्रह्मावीर, बोले ब्रह्मा शंभु अमरापति गणेशार्चित पद जगन्नाथ स्वामी नयन पथगामी भक्त। इसलिए कहते हैं ठाकुर जी आपका चरण कमल कौन है, बोले ब्रह्मा, ब्रह्मा भी तुम्हारी चरण में शरणागत है, शंभु प्लस शिव हाँ अमरपति मतलब इंद्र गणेश और माँ लक्ष्मी तो हर समय तुम्हारी चरण को अपना अंक में रख करके गोद में रख करके चरण की सेवा करती, बोले धरणी मंडलम। तुम्हारी चरण कमल कैसे, बोले धरणी मंडलम, कहती है पृथ्वी की शोभा क्या है, बोले भगवान के चरण है। इसलिए पृथ्वी जब परीक्षित महाराज देखा पृथ्वी रो रही थी, बोले क्यों रो रही हो, बोले इसलिए मेरे रो रही हूँ, जब कृष्ण है जब कृष्ण जगत में प्रकटित तो हुए थे, उनके चरण का जब कृष्ण चलते थे, चलते समय कृष्ण का चरण जहाँ गिरता था भगवान के चरण का छाप पड़ जाता, हाँ भगवान के चरण में उन्हीं से चिन्ह है, कितना चिन्ह है, उन्हीं से चिन्ह है। जब भगवान चलते हैं उनका चरण का छाप पड़ता है, वो तो सारे चिन्ह पड़ जाता था, और पृथ्वी भगवान के चरण के छाप को अपना बक्षस्थल पर धारण कर कभी प्रसन्न हो जाता है, मेरा जीवन धन्य है। जिस चरण को पाने के लिए यद्यपि समाधि से विधिर पश्यति न तब नखाग्र मरीचि,
ब्रह्मा भी जिनकी चरण के नख की छटा तक भी दर्शन नहीं कर पाते हैं, आज वो दुर्लभ शरण मेरे भक्त स्थल पर भगवान दे रहे। इसलिए पृथ्वी प्रसन्न होकर के कहते घास नहीं, घास जो है ना, बोले घास नहीं, जैसे हमारे शरीर में प्रेम होने पर शरीर के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, तो उसी तरह मानो उनके रोंगटे खड़े हो गए। बोले झरना नहीं, जैसे प्रेम से हमारी आंखों से आंसुओं की झरी रहती हैं, उसी तरह ये झरना नहीं, ये पृथ्वी प्रसन्न होकर के आंखों का आंसुओं की झरी बहा रही है, है? इसलिए पृथ्वी का कहते बोले धैय मापदी, है कहते तुम्हारे जो चरण है, कहते तुम्हारी चरण का ध्यान मात्र से ही क्या होता है, बोले सर्व विपद नाशक। भगवान चरण को ध्यान करो, जीवन का जितने विपत्ति सब विपत्ति में सब विपत्ति दूर हो जाएगी। इसलिए कहते हैं ना भगवान के चरण में चक्र है, अगर चक्र को स्मरण करोगे जितना तुम्हारी शत्रु सारे शत्रु नाश हो जाएंगे जीवन का, है? गदा को स्मरण करो, किसी गदा से मारते हैं किसी व्यक्ति को, चलो भगवान के चरण का स्मरण करोगे तो बहुत धुर्मस दे से धुर्मस है ना, जिसे मारते ऐसे ही सारे शत्रु का विनाश कर देंगे। क्या तुम्हारे जो चरण कमल है, हाँ उसमें स्वस्ति है, अगर उसका स्मरण करोगे तो जीवन में मंगल मंगल होगा। तुम्हारी चरण कमल जा है, उसका स्मरण करोगे तो तुम्हारे जीवन में धन दौलत आ जाए। तुम्हारी चरण में कमल है, अगर उसको ध्यान करोगे तो बस कमल जैसे खिलते रहोगे और उसमें खुशबू आती रहेगी, हाँ। इसलिए भगवान की चरण में जो एक एक जो अलग अलग जो चीज है ना, उसका अलग अलग उसका महिमा है। इसलिए चरण पंकजम, इसलिए यहाँ पर बताए चरण नहीं, ये क्या है, बोले चरण कमल, पंकज मतलब चरण कमल है भगवान का, जिसे कमल से खुशबू निकलता है, उसी तरह अगर कोई भगवान की चरण को ध्यान करेगा तो उसके जीवन में खुशबू निकलेगा। इसलिए कहते हैं श्याम सुंदर आपका विरह में कहते रामण, हैं आप क्या हो, आप हमारी प्राण प्यारे हो आप, इसलिए क्या करो आप कृपा करके वो जो दुर्लभ चरण आपका है वो दुर्लभ चरण को हमारे हृदय पर आप स्थापन करो, अपना हृदय में अपना चरण कमल रखो, तभी हमें क्या होगा, चरण कमल रखने पर तभी हम प्रसन्न हो जाएंगे। इसलिए गोपियाँ अलग अलग रूप में अलग अलग रूप में भगवान की चरण की महिमा को यहाँ गा रहे हैं। इसलिए जब फिर मैं अगली बार आऊँगा फिर उसके बाद में और जो बाकी रह गया अगली बार सुनाऊंगा, ठीक है। वंशाकल प्रभस्य कृपा सिंधु वैवच पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 बोला। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। निताई गौर हरि बोल, हरि बोल हरि बोल, हरि बोल निताई गौर हरि बोल, हरि बोल हरि बोल हरि बोल। गौर ब्रह्मानंदे हरि बद बद।